हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल PARICYT। तो आज हम सब करने वाले हैं अनबॉक्सिंग बोAt रॉकर्स 510 वायरलेस हेडफोन का। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो हेडफोन है ये मुझे 1499 में पड़ा है, और लेकिन इसका जो रेगुलर प्राइस है वो 1899 में आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि मैंने इसे फ्लिपकार्ट पे बिग बिलियन डेज सेल में मंगाया, तो इसलिए मुझे इसका प्राइस जो है वो 1499 का पड़ा है। तो मैं तो आपको यही करना चाहूँगा कि आप इसे सेल में ही लें, ताकि आपको कुछ प्रॉफिट वगैरह हो जाए, पैसा का मतलब बच जाए कुछ 400। और हाँ, अमेज़ॉन पर आपको बोAt रॉकर्स का बोAt रॉकर्स का 550 भी इसी प्राइस में पड़ेगा, तो आप उसे भी ले सकते हैं, क्योंकि वो भी एक बेस्ट ऑप्शन ही रहेगा आपके लिए। क्योंकि उसमें आपको मिलेगा ब्लूटूथ की 5.0 की कनेक्टिविटी और एक हैवी लुक के साथ वो आता है। प्लस उसकी जो बैटरी है वो 20 आवर तक की स्टैंड बाय देती है, जिसमें आपको बस 2.5 आवर तक चार्ज करना है और 20 घंटे तक आप लगातार गाना सुन सकते हो और मतलब गेम्स वगैरह भी खेल सकते हो। लेकिन क्लासिक लुक के साथ आया इसलिए मैंने उसे परचेस नहीं किया, क्योंकि मुझे शुरू से एक गेमिंग लुक वाला हेडफोन चाहिए था, इसलिए मैंने उससे परचेस नहीं किया। लेकिन आप चाहे तो कर सकते हो, आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन ही रहेगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और हम कट कर लेते हैं इसी पैकेज को खोल के देखते हैं इसमें क्या है। तो निकाल लिया अपना हथियार और शुरू करते हैं वीडियो को। जब तक मैं इसे कट कर रहा हूँ तब तक आप एक काम कर सकते हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और शेयर भी कर सकते हो, ताकि आपको अच्छा कंटेंट देखने को मिलेगा। स्पेशली ये जो चैनल है ये मैंने एक अनबॉक्सिंग के लिए नहीं, गेम प्लेस के लिए बनाया था, ताकि आपको यहाँ पे डिफरेंट टाइप की गेम प्ले देखने को मिले, जैसे PUBG, COD वगैरह वगैरह। लेकिन कभी कभी मैं इस पर अनबॉक्सिंग भी डाल दिया करूँगा, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इसे शेयर करें, ताकि आपके दोस्त भी देख सके ये वीडियो को, मतलब हमारे चैनल को। कर लेते हैं हम अपनी ये जो भी है सील पैक। भाई बॉक्स ना कट जाए। ये रहा हमारा हेडफोन, खोल के देख लेते हैं। इसमें आपको जैसा कि देखने को मिलेगा, ये बिल दिया गया है फ्लिपकार्ट वालों की तरफ से, और मुझे एक्सचेंज करना हो तो मैं एक्सचेंज कर सकता हूँ। इस डायरी में रखते हैं और अपना बोAt निकालते हैं, मतलब हेडफोन। भाई गजब, वो भाई मस्त लग रहा है यार दिखने में। करके निकाल लेते हैं। भाई साहब देख रहे हो उसके बॉक्स का जो क्वालिटी, मतलब पूरा गेमिंग लुक दे रहा है। और क्या दिया हुआ है पीछे में, इसके बारे में कुछ मैनुअल्स मतलब दिए हुए हैं कि इसमें क्या क्या दिया हुआ है। इसमें जैसा कि आप देख सकते हो लिखा हुआ है 22.5 आवर्स की मैक्स चार्जिंग टाइम है, प्लस 20 घंटा तक इसमें भी आपको देखने का मिलेगा म्यूज़िक प्ले, मतलब म्यूज़िक प्लेबैक कर सकते हो इसमें आप 20 घंटे तक। सही है, मतलब ये भी मुझे शुरू से यही चाहिए था, उससे मैंने इसे ही मंगाया। तो ये रहा हमारा हेडफोन, जैसा कि आप देख रहे हो। मतलब बॉक्स क्वालिटी, मतलब बॉक्स जो है मज़ा दिख रहा है, एक गेमिंग लुक दे रहा है ये बॉक्स। और इसे भी खोल के देख लेते हैं इसके अंदर है क्या, मतलब हेडफोन के साथ क्या क्या प्रोवाइड किया है फ्लिपकार्ट वालों ने हमें। खोल के देखते हैं। ये एक सील है भाई, अरे खुल जा यार, खुल गया हमारा सील। खोल लेते हैं हमारे सील। अरे भाई साहब हेडफोन टूटे ना क्या, सही है। ये रहा हमारा हेडफोन भाई साहब, मतलब जो शाइनिंग दे रहा है ना ये प्लास्टिक, ये गजब का शाइनिंग दे रहा है। मतलब ठीक ही था कि बटन वगैरह भी सही है। इसे ऑन करके देख लेते हैं। अरे वाह, ठीक ही क्वालिटी, मतलब क्वालिटी वगैरह तो ठीक ही है। अब 2-3 महीने बाद इसके पता चलेगा कि ये किस तरह से काम कर रहा है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आप इसी तरह की वीडियो मिलती रहेगी। इसकी जो रिव्यू वीडियो वो भी जल्दी आएगी, 2 महीना बाद, 1-2 महीना बाद देखेंगे उस समय भी इसी तरह से काम कर रहा है कि नहीं। ये कुछ चार्ज USB यहाँ से आप चार्ज कर सकते हो, इसमें दिया हुआ है। इसमें आपको देखने को मिलेगा ब्लूटूथ 4.0 की कनेक्टिविटी, और इसमें भी आपको मैंने बता चुका पहले 2.5 आवर चार्जिंग, तो 20 आवर तक का स्टैंड बाय देखने को मिलेगा। बाकी तो आप इसे गूगल पर जाकर देख सकते हो कैसा है। तो आप इसे खरीदना चाहते हो तो जाओ फ्लिपकार्ट पर जाकर के आप इसे अभी परचेस कर सकते हो। आपको वहाँ पे सस्ता में मतलब अभी 500-400 की को बचत मिलेगी, तो आप खरीद लो। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो